all about humanity. तो हेलो गाइस, मैं हूं संजीव और गाइस आज हमारे पास में है विनेगर, बेकिंग सोडा, फूड कलर और डेटॉल यानी मतलब गाइस हैंड वॉश और ग्लास। तो इस आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एलिफेंट टूथपेस्ट, वो भी काफी मजे के साथ, जो उसमें गाइस आपको ओनली होममेड चीजें लगेंगी। इसमें गाइस आपका विनेगर लगेगा, बेकिंग सोडा लगेगा, फूड कलर लगेगा और हैंड वॉश लगेगा। और गाइस यहाँ पे हमारे पास में है ग्लास और गाइस अब हम बनाएंगे आपका एलिफेंट टूथपेस्ट जो काफी मजेदार होगा। तो गाइस आइए इस चीज को हम बनाते हैं। तो गाइस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिएगा और अगर गाइस आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे गाइस हम एक ग्लास ले लेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे गाइस बेकिंग सोडा। तो गाइस यहाँ पे मैंने 10 से 15 ग्राम बेकिंग सोडा निकाल लिया है और गाइस तो गाइस इस पे हम थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे, मिक्स कर देंगे थोड़ा सा और इतना गाइस फूड कलर डाल दिया है गाइस हमने। और गाइस यहाँ पे अब हम डालेंगे गाइस इसमें हैंड वॉश भी गाइस हमने डाल दिया है और गाइस अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइस हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और गाइस अब हम इसमें ऐड करेंगे विनेगर और गाइस फिर हमारा एलिफेंट टूथपेस्ट रेडी हो जाएगा। तो गाइस आप देख सकते हैं इसमें अभी से ही उबाल आना स्टार्ट हो गया है और गाइस अब हम डालेंगे इसमें विनेगर। आप देख सकते हैं जो हमारा एलिफेंट टूथपेस्ट है वो बन के रेडी हो चुका है, जो गाइस कुछ इस तरीके का दिख रहा है, कितना मजेदार सा दिख रहा है गाइस। वाओ गाइस, गाइस यहाँ पे हमारा एलिफेंट टूथपेस्ट रेडी हो चुका है। यहाँ पे देख भी सकते हैं कि यहाँ पे जो गाइस पूरा है गाइस ये एकदम झाग झाग सा हो गया है। ये गाइस जो डेटॉल होता है और बेकिंग सोडा होता है उसके वजह से गाइस यहाँ पे उबाल उठी है और गाइस हमारा एलिफेंट टूथपेस्ट बन गया है। तो गाइस आपने आज देखा कि हमने काफी सिंपल जो गाइस घर में यूज होने वाली चीज है गाइस उसमें से हमने एलिफेंट टूथपेस्ट बनाया जो काफी मस्त बना। तो गाइस इस वीडियो में काफी मजा आया क्योंकि गाइस आज हमने बनाया एलिफेंट टूथपेस्ट। तो गाइस इसलिए एक लाइक कर दीजिएगा और गाइस ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट किसी एक्सपेरिमेंट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।